Assalamu alaikum. Welcome over to channel Krakum Guider. I hope you're doing well. So please don't forget subscribe this channel and press the bell icon. Latest वीडियो सबसे पहले गई। So इस vlogging में हम आपको दिखाएंगे एक न्यू हाइकिंग साइड इन फ्रंट ऑफ रॉकोपोशी। सो हम इसको एक्सप्लोर करेंगे। व्यूअर्स आप देखें, आप इंजॉय करें इस ट्रेकिंग रोड से। बहुत ही डेंजरस रोड इन फ्रंट ऑफ रॉकोपोशी। तकरीबन हम आधे घंटे से ट्रैकिंग पे चला रहे हैं। तो व्यूअर्स आप देख सकते हैं इस ट्रैकिंग का रोड तो बहुत ही डेंजरस रोड। आपकी एक गलती तो यहाँ पे गुंजाइश ही नहीं है। सो बी केयरफुली आप यहाँ पर ट्रैकिंग करें जब भी आप आएँ। थैंक्स गॉड फाइनली आई हैव रीच आवर डेस्टिनेशन। सो हम अब पहुँच चुके हैं। तकरीबन आधे घंटे से हम मुसलसल इस ट्रैकिंग पे चला रहे थे। तो अभी हम पहुँच चुके हैं। ये देख सकते हैं व्यूअर्स, यहाँ से व्यू तकरीबन 3000 के फुट पे हम अभी पहुँच चुके हैं। तो व्यू देख सकते हैं। उस आबादी से हम चले आ रहे थे मुसलसल आधे घंटे से। सो फाइनली हम पहुँच चुके हैं इधर। सो इंशाल्लाह हम आपको दिखाएंगे रॉकोपोशी का व्यू एंड दिरान पीक का व्यू, और नीचे जितना भी वैलीज आपको नज़र आ रहा है इंशाल्लाह आई विल शो यू। और स्टे विद अस। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. तो ये देख सकते हैं ये रॉकोपोशी, और इसके साथ दिरान पीक भी है, साथ डिस्ट्रिक्ट हंजा का भी और डिस्ट्रिक्ट नगर का भी व्यू है। यहाँ से आप कर सकते हैं भी ईजिली। सो एवरीवन सजेशन देंगे प्लीज़ कम हियर। ट्रैकिंग साइड है, बहुत ही अमेजिंग वैली है, बहुत ही खूबसूरत वैली है पहाड़ों के दरमियान में। यहाँ पे ग्राउंड मैदान भी है, यहाँ पे और भी ऐसे स्पॉट्स हैं। इंशाल्लाह हम आपको एक्सप्लोर करेंगे वीडियो के थ्रू। बिल्कुल रॉकोपोशी के सामने। तो यहाँ पे आप व्यू कर सकते हैं इजीली रॉकोपोशी का, दिरान पीक का, यहाँ से गोल्डन पीक का भी आप कर सकते हैं। तुझसे मेरी पहचान वतन, ए जान वतन, जानान वतन, ए गिलगित बल्तिस्तान वतन। वैसे ये दिरान पीक टू रॉकोपोशी, ये अगाई आइसवाल है। आइसवाल यहाँ से भी व्यू कर सकते हैं जब भी फॉरेन हाइकर यहाँ पर आते हैं ट्रैकिंग करने के लिए। तो आइसवाल थ्रू रॉकोपोशी तक जाते हैं। और ये रॉकोपोशी दुनिया का 27 हाईएस्ट पीक है और पाकिस्तान का 9 हाईएस्ट पीक है। इस वैली से हम आए थे ट्रैकिंग पे। सो आई होप आपने एंजॉय किया होगा। सो स्टे विद अस।